एवरीवन, वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग। और आज हम बना रहे हैं डिनर। तो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपने डिनर की थाली। तो मैंने आज बनाया है सामा राइस की खीर, गेहूं के आटे की रोटी और बनाई है मैंने तोरई की सब्ज़ी, जो कि बिल्कुल डिफरेंट वे में बनाया है, जिससे आपको हेल्थ और टेस्ट दोनों मिलने वाले हैं ज़बरदस्त तरीके से। तो चलिए बनाने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने क्या क्या बनाया है। और इस रेसिपी की फुल वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल पे जा सकते हैं। फुल वीडियो लाइव हो चुकी है। तो एकदम हेल्दी टेस्टी खाना बनके तैयार है। कैसी लगी आपको मेरी आज ये डिनर की थाली? सब्जी, रोटी, खीर, सलाद खाइए, एंजॉय करिए। थैंक